हमारे आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। हम लोग आज एक कस्टमर कंप्लेंट अटेंड करने जा रहे हैं, जिसका बहुत ही सस्पेंशन में नॉइज़ आ रहा है और जब कार चलती है तो पीछे से और आगे से भी आवाज़ आ रहा है। तो हम लोगों ने पूरी तरह से इस कार को चेक करने के बाद में हमें पता चला कि इस कार में सस्पेंशन वर्क है। उसके बाद में हम लोग रियर का शॉकअप, आगे का शॉकअप और इसका जो लोअर आर्म्स है वो हम लोग चेंज करने जा रहे हैं। पूरी तरह से इस कार में हम लोगों ने OEM स्पेयर पार्ट यूज़ किया है। कस्टमर की जो कंप्लेंट है वो पूरी तरह से इस काम करने के बाद में कस्टमर का जो कंप्लेंट है वो पूरी तरह से हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो अब आपकी कार में भी कुछ प्रॉब्लम है, सस्पेंशन वर्क करना है, कुछ आपकी कार में कुछ आवाज़ आ रहा है, तो हमारे वर्कशॉप में आप ये सर्विसेज ले सकते हैं।